अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो लेकर आई हूँ। आपके साथ मैं कहवा बनाने की एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो नज़ला, ज़ुकाम और बलगम सीने में जो जमा होता है उसके लिए बहुत ही बेस्ट है। तो आइए मैं आपको बताती हूँ ये कहवा कैसे बनाना है। ये कहवा बनाने के लिए मैंने ये 2 अदद तेज़पात लिए हैं। इनको आप छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम कर लें ताकि इनका जो अर्क है वो आराम से अच्छी तरह निकल जाए। और ये 2 दारचीनी के टुकड़े हैं तकरीबन 1-1 इंच के, ये भी इसी में जाएंगे। दारचीनी आपको पता है बहुत ज़्यादा आराम पहुंचाती है खांसी में। और ये 3 अदद मेरे पास लौंग हैं जिनके ऊपर ये फूल बना होता है, आपने ये लेने हैं। 3 अदद लौंग लेने हैं और 5 अदद ये काली मिर्चों के टुकड़े मैंने लिए हैं। और ये साथ अदरक जाएगी। अदरक हमने सारी नहीं डालनी, तकरीबन ये इसका 1 इंच का टुकड़ा छील कर मैं इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लूँगी। ये बहुत ही असरदार नुस्खा है जो कि गले, सीने और फेफड़ों से बलगम निकाल देगा और पुरानी से पुरानी आपकी खांसी जो है वो ठीक हो जाएगी। 3 दिन इस्तेमाल के बाद ही आपको पता चल जाएगा कि आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। ये इन्फेक्शन को भी ख़त्म कर देगा और एलर्जी को भी। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये जी मैंने अब 2 कप पानी लिया है। इसके नीचे मैं अब फ्लेम ऑन करने लगी हूँ। तकरीबन दरमियानी आंच होगी। और ये जब पानी गर्म होने लगेगा तो तब आपने इसमें ये चीज़ें डालनी हैं। ठंडे पानी में नहीं डालनी, क्योंकि ठंडे पानी में ये फिर ख़राब हो जाएंगी और उस तरह से असर नहीं होगा जितना कि गर्म पानी में होगा। तो जब तक पानी गर्म होता है फिर मैं आपसे मिलती हूँ। तो ये देखें जी, अब पानी में बबल्स बनना शुरू हो गए हैं। इसका मतलब है कि पानी अच्छी तरह से गर्म हो गया। अब इसमें सबसे पहले मैं ये तेज़पात डालूंगी जिनको बे लीव्स कहते हैं। थोड़ी देर बाद इसमें मैं अदरक ऐड करती हूँ। ये कहवा जो है बहुत ही अच्छा है और बहुत ही आजमूदा है। ये हमारा अपना आजमाया हुआ टोटका है। इससे खांसी जो है बहुत ही जल्द ठीक होती है। और सर्दियों में ख़ास तौर पर बच्चों को, बड़ों को खांसी लग जाती है। सर्दी का सीज़न होता है, किसी को नज़ला लग जाता है, किसी को खांसी लग जाती है, किसी का सीना ख़राब हो जाता है। ज़्यादा दवाइयाँ इस्तेमाल करने से गुर्दे जो है वो ख़राब हो जाते हैं, गुर्दों पर असर होता है। तो ये देसी टोटके हैं जो घर में हर चीज़ आपके पास मौजूद होती है और इससे आप ये अपनी दवाई बना सकते हैं। तो ये देखिए जी, अब पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। तो इसमें मैंने अदरक छोटी छोटी काट के रखी है। आप चाहें तो इसको दरदरा सा कूट भी सकते हैं, लेकिन मैंने छोटी छोटी इसकी कटाई कर दी है। अब इसमें मैं 2 अदद दालचीनी के टुकड़े डाल रही हूँ। और इसके बाद ये 3 अदद मेरे पास ये लौंग हैं। लौंग आप इस तरह के इस्तेमाल करने हैं जिनके ऊपर ये फूल सा बना हुआ है, तभी ये असर करेंगे। और ये मेरे पास 5 अदद गिन के काली मिर्चें आपने लेनी हैं और ये भी इसमें जाएंगी। और अब इसको मैं हल्की आंच करके इसको ढाँप कर रख देती हूँ ताकि हर चीज़ का अर्क जो है वो पानी में आराम से निकल आए। और अब ये 2 कप से 1 कप रह जाए तो फिर मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए जी, अब 1 कप रह गया है पानी। इसमें सारा अर्क निकल आया है। ये पानी का रंग देखे कितना चेंज हो गया है। अब इसको मैं कप में डालकर आपको फिर इस्तेमाल का तरीका बताती हूँ। ये जी, अब हमारा कहवा तैयार हो चुका है। इसको मैं कप में डाल रही हूँ।
ये देखें 1 कप तकरीबन ये तैयार हो गया है। तो इसको हमने एक ही दिन इस्तेमाल नहीं करना है, ये 3 दिन के लिए मैंने बनाया है, बल्कि आप 4 से 5 दिन भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जब आपको अफाका हो जाए तो आपने छोड़ देना है। तो इसके लिए मैं आपको बताऊं, ये मैंने एक चावलों वाला चम्मच लिया है। अगर आपके बच्चे 2 से 5 साल के हैं या 2 साल से छोटे हैं तो ये 1 चम्मच उनके लिए 1 चम्मच कहवा जाएगा और इसमें ये थोड़ा सा पानी जाएगा। तो ये देखें आप, इस तरह से आप उन्हें पिलाएं। और अब बच्चे तो आपको पता है इस तरह नहीं पीते, वो मीठी चीज़ पसंद करते हैं। तो इसके लिए आप जो है वो 1 चम्मच शहद का इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखें ये शहद है, इसका 1 चम्मच। तो बच्चे जो है वो मीठी चीज़ आराम से पी लेते हैं। उनको फीडर में डाल दें या कप में डाल दें तो आराम से पी लेंगे। और अब मैं बड़ों के लिए इस्तेमाल का तरीका बताती हूँ। बड़ों के लिए ये चावल के जो चम्मच हैं ये तकरीबन 5 अदद 1 कप में आप डालें। और इसके बाद इसमें जो आपने पानी डालना है वो हल्का सा नीम गर्म पानी हो, क्योंकि ठंडा पानी आपने नहीं डालना। तो जो ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं वो नमक का इस्तेमाल ना करें, और जो शुगर के मरीज़ हैं वो नमक इस्तेमाल कर सकते हैं। और ब्लड प्रेशर के मरीज़ जो हैं वो शहद डाल लें तो अच्छी बात है। हाई ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ हैं वो ये नुस्खा इस्तेमाल मत करें, क्योंकि इसमें जो चीज़ें हमने इस्तेमाल की हैं वो ज़्यादा गर्म है। इसको और असरदार बनाने के लिए आप नमक का 1 चम्मच इसमें ऐड कर लें तो आपके गले की खराश और आपकी खांसी बिल्कुल आपको आराम आ जाएगा इससे। तो ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है और बहुत ही आजमूदा और असरदार नुस्खा है। आप भी इस्तेमाल कीजिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर किया करें। अल्लाह हाफ़िज़।